हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में थोड़ा ज़रा फन करते हैं, थोड़ा सा टॉपिक चेंज करते हैं। आज सुबह तकरीबन 8 बजे से स्नो हो रही है और इस वक्त टेम्परेचर -2 है और फील्स लाइक -8 है। तो आज थोड़ा सा आपको ट्रेल्स का व्यू दिखाता हूँ आफ्टर स्नो, और थोड़ा सा रिवर और कुछ पॉन्ड्स and something more beautiful. So keep watching my video, you're gonna enjoy it. Here you go. Wow. ये normally wow, अभी तो पैदल नहीं चला जा रहा। Look at this snow. ये सामने नीचे दरख्तों के पीछे जो है ना रिवर है, ये बिल्कुल यहाँ पे, और ये वाइट सा जो बिल्कुल नज़र आ रहा है ये पाउंड है, और इस वक्त अभी ये स्नो के साथ फुल कवर हो गया है। सो आगे दिखाते हैं, लेट्स सी। ये बिल्कुल यहाँ पे राइट साइड पे हाईवे है। ओह वाह, it's beautiful. टेम्परेचर अभी इतना कोल्ड नहीं है। नॉर्मली क्या होता है, स्नोफॉल के बाद जो है ना टेम्परेचर कोल्ड होता है। जब हवा चलती हैं तो फिर वो विंड चिल में कन्वर्ट हो जाती हैं, इसलिए अभी थोड़ा इजी है यहाँ पे ट्रेल्स पे वॉक करना। और ये जो स्नो है अभी शाम तक पड़ेगी। ऑलमोस्ट वी आर एक्सपेक्टिंग मोर देन 15 सेंटीमीटर। देखते हैं अभी आगे क्या होता है। वाह,
Look at the backside and look at the trees just covered. Nature is always beautiful, attractive. थोड़ा सा इस ट्रेल्स की तरफ जाके देखते हैं. I love to go kind of these places. Wow. ब्यूटीफुल. अभी इतना कोल्ड नहीं है, लेकिन लेटर ऑन जो है ना काफ़ी कोल्ड हो सकता है. सो लेट्स स्टार्ट फर्दर डाउन. लुक एट द व्यू. वो आगे हाइट तक जाना है. लुक एट माई बैक. एक दिन मैं पहले भी आया था यहाँ पे वीडियो शूट करने के लिए स्नोफॉल में, लेकिन इतना कोल्ड था कि मेरा फ़ोन जो है ना वो डेड हो गया कोल्ड की वजह से. It's beautiful. I love to enjoy the nature. I'm so happy. चलें अभी थोड़ा ऊपर चलते हैं, वहाँ से जाके आपको राउंड व्यू दिखाता हूँ कि वहाँ पे कैसा लग रहा है. वहाँ पे भी बहुत अच्छा व्यू है. So let's go now. ये सामने हाईवे है 401. Here you go.
अब ये वाला जो वाइट स्पॉट है ना, यहाँ से सारे ऐसे वॉक करते हुए ये फिर ऐसे राउंड, फिर इस हिल पे आ गए, इस वाली पे। तो अब यहाँ पे मोस्टली लोग जो है ना बोट स्लाइडिंग करते हैं आके। अभी उतनी स्नो तो नहीं है कि बोट स्लाइडिंग की जा सके यहाँ पे, क्योंकि बुशेस जो है ना यहाँ पे काफ़ी बड़ी हैं। आज की वीडियो करते हैं यहाँ पे ख़त्म। आई होप कि आपको विंटर स्टॉर्म, स्नोई वेदर, हर तरफ वाइट वाइट अच्छा लगा होगा। आई लव्ड नेचर एंड आई एम ऑलवेज रेडी टू एक्सप्लोर काइंड ऑफ दीज थिंग्स। तो अपना ख्याल रखें, इंशाल्लाह ताला आपसे मुलाकात होगी इन नेक्स्ट वन। स्टे वार्म, स्टे एट होम, नॉट लाइक मी।